back to my channel. So today, after a long distance, we are back. So हम कहाँ पर थे? We were on the कहाँ थे हम? आप लोग को लग रहा होगा कि ये भूल कैसे गई? Because there are many things which are happening here, and this background is now white. Yani this background is white, but the buttons are here and the door is also here. But the interesting thing is I'm not gonna tell you guys because वो भी एक surprise है आप लोगों के लिए, तो वो भी आप लोगों को पता चलेगा आगे चलकर. So stay tuned with my channel and do subscribe. And अब आते हैं अपने topic पर. So how did we choose the fridge? So let's get into the mall. आप लोग मॉल की मेरी बातें सुने, थोड़ी जो मस्ती की है वो भी तो दिखानी है, वो देखें. Then we will come back to my talk. चुके हैं मॉल के अंदर, बटन मेरा खुल गया पता नहीं क्यों. और हम जा रहे हैं कारफूड में. केयरफुल जो भी है ठीक है. अभी यहाँ से तो वो वैरायटी यहाँ पर अच्छी रखी हुई है. आगे भी चलते हैं. मैं क्रॉकरी सेक्शन में जाना है मम्मा. भी लेंगे ताकि साफ सुथरा रहता है. हाँ ये बॉक्सेस इम्पोर्टेंट है. ये एक्स्ट्रा दे देंगे. मुझे देखना है, फिर मुझे कुछ पसंद करना है और लेडीज जिद करनी है. मुझे दिला दें और वो दिलाएंगे तो ले लूँगी, और अगर नहीं दिलाएंगे तो नहीं लूँगी. सिंपल. नहीं मैं फिजूल चीज़ों में घुसा रही हूँ. यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉनिक्स में यहाँ पर एयर फ्रायर और दूसरी चीज़ें. और ये क्या है? पॉपकॉर्न टाइप कुछ है. पॉपकॉर्न बनाने के लिए ये कैंडी फ्लॉस वगैरह फ्रिजेस यहाँ पे हैं. अच्छा ये है सैमसंग का, इसके अंदर डिस्पेंसर भी है. अगर हम ओपन नहीं है, एडी ओपन करें, हो गया. ये इधर अच्छा लग रहा है. इसके अंदर डिस्पेंसर वाला भी फीचर है. लिफ्ट टू रिमूव. काइंड नाइस. साइकिल टॉय सेक्शन ठीक है. अगर आगे देखो समझ में आ रहा, मुझे लेना भी नहीं है इसलिए हम आगे चलते हैं. आप एक चीज़ और देख लें. सही है, आप समझ आए. बस मैं आपको घर पे जाके बताऊंगी ये क्या हुआ था. ठीक है. यहाँ पे बहुत ब्यूटीफुल प्लेस. ब्यूटीफुल बिकॉज यहाँ पे फ्लावर पॉट्स रखे हुए हैं. एज दी वॉल पीपल कैन सी. यहाँ पे बहुत अच्छे शॉट्स ले सकती हूँ, बट मुझे लेना नहीं है. मुझे नहीं पता क्यों. ये मैं अपनी टेबल पर रख सकती हूँ, बट मेरे पास जगह नहीं है बिल्कुल भी. ठीक है. और यहाँ पर क्या है भाई? और क्या है? ये आपको फ़ैन वो डस्ट मिट्टी निकालने के लिए, सैंड निकालने के लिए मुझे होता है. ठीक है. और यहाँ क्या है? और डैडी ये लेंगे. मम्मा फेरी लाइट्स नहीं है. ये बेबी कॉर्न जब मम्मा वहाँ पर रेड कैबेज भी रखी थी. ये इधर आ जाएगा. यहाँ पे भी 4 से लिया इतनी महंगाई होती. डैडी मुझे ये लेने दें प्लीज़. मुझे ये पसंद है ना, मैं यही खाती हूँ. मैं यही खाती हूँ. ये लेनी थी. इसमें लिखे हुए हैं 99. ओह गॉड मम्मा मुझे चाहिए. 1300 की है. अरे जी महंगाई तो भाई पता नहीं किधर चली गई है. कुकीज़ यहाँ पर रखे हुए हैं. कुकीज़ एंड ये सब यहाँ पर डोनट्स वगैरह सब रखे हुए हैं. केक्स और बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर. पिज़्ज़ा बर्गर फ्राइज़ एंड ऑल. अभी हमने ठंडा पीने का दिल चाह रहा है इसलिए हम लोग कुछ ले रहे हैं यहाँ से. हम ले रहे हैं फांटा और पता नहीं कुछ भी लेंगे. हम देखते हैं. और मैं देखते ऐसे रही हूँ कि ऐसे मैं ले लूँगी फ़ौरन और पढ़ूँगी जाकर घर. हम कारफोर से जो काम कर रहे थे वो काम करके आ गए हैं. अभी बाहर आए हैं और अभी हम दूसरे मॉल में जाना है. दिन का मैट जिससे हम बैठ के उड़ के जा सकते हैं अपने घर पर. यही ले लिया है. ये एक डाल. ये पाकिस्तानी जो का आइटम्स
हैक्स मोटो आएगा नहीं इसमें। आ जाएगा, डाल के देखें। अरे नहीं आएगा, ये नहीं आएगा। ये नहीं डालना, कैन डालने को बोल रहे हैं, क्या हो तो गया? डालना क्या पड़ता है? कैन डालें बस। इतना खाना मेकअप लेके जाने, देख लो हमें जुगाड़ू आइटम, जुगाड़ू हैक्स। हाँ जी, देख ली वीडियो। आइए, तो हमारे पास अब टू चॉइसेस थी, ठीक है, जिसमें से लाइक इट वाज अ सैमसंग डबल डोर इस फ्रिज, ठीक है, रेफ्रिजरेटर, जिसके अंदर डिस्पेंसर भी था, अटैच डिस्पेंसर था। यू नो, आप लोगों के लिए इतनी मेहनत करनी पड़ती है कि मैं आई कैन नॉट ओपन द फैन बिकॉज ऑफ द वॉइस, यू नो, सो दैट्स द प्रॉब्लम। And we have two choices: Dolan's refrigerator of 4 door and a Samsung refrigerator of 2 door attached dispenser, ठीक है। We have two choices. मेरा पहले जो था, when I was not in the Dolan's one, I saw that the Samsung type fridge, which was really favorite of mine, and मतलब it was good, सही है। And attached dispenser, we have a dispenser, but I want an attached dispenser, पता नहीं क्यों, but वो you know cool look आती है उसके अंदर, so उसकी वजह से, but पता नहीं मुझे क्यों चाहिए था डिस्पेंसर के साथ, so we decided to take that, but then our mind was shifted to the Dolan's one। अच्छा, सैमसंग के अंदर जो कलर था वो सिल्वर था, मतलब ग्रेश टाइप था, द ब्लैक वॉज लाइक अमेजिंग, आउटस्टैंडिंग था ब्लैक वाला, बट ब्लैक वाला वो पिक्चर में बना हुआ था ऊपर, बट रियल में नहीं था। इफ़ वी वांट दैट, तो वो फिर हमारे लिए कंपनी से वगैरह जो भी था वो करते, देन वी विल गेट द सैमसंग वन। बट फिर हम डॉलिन्स पे गए, देन वी फाइंड अ 4 door रेफ्रिजरेटर विच वॉज ऑफ डॉलिन्स, and 4 door was also an amazing, and हमने पूरी इन्फॉर्मेशन ली, उसकी मालूमात की, सब कुछ किया, देन वी हेड टूवर्ड्स दैट। देन अब जब हम आगे शॉप्स पे गए, जाते गए, फिर हमें एक और डबल डोर फ्रिज दिखा। इट वॉज ऑफ 2 doors, and the person who was selling us was a friend of my dad, and he was saying this fridge is from Turkey, it is outstanding, and it is this and this and this, because he wants to sell his item, he will be in favor of his product, so मतलब वो अपनी पढ़ाई चढ़ाई करके बताएगा ना हमें, because he want to sell us। तो लाइक मुझे इतना कोई ख़ास नहीं लगा, ठीक है। some family talks was there which I cannot share with you because it is family talks, you know, so privacy is also a thing, word, a privacy is also a word, you know, so like पहले हमारे 3 माइंड बने: सैमसंग डबल डोर रेफ्रिजरेटर, 4 door रेफ्रिजरेटर, डॉलिन्स, एंड a higher double door। द डैड, मेरे डैड के जो दोस्त थे उनके पास हायर का था, विच वॉज डबल डोर, और डॉलिन्स और हायर मुझे कंपनी याद नहीं है, बट इट वॉज अ काइंड ऑफ हायर और डॉलिन। सो हम इस 3 चीज़ों के बीच में कंफ्यूज थे। सो फिर मैंने बोला कि एक्चुअली जो डबल डोर था हायर डॉलिन्स का, पता नहीं जो मेरे डैड के दोस्त ने हमें सेल करना था वो हमने फाइनल कर दिया। वी बुक्ड इट एट द एंड, वी बुक्ड इट, बट मेरी रजामंदी नहीं थी। आई सेड टू देम, मेरे मॉम डैड को मैंने कुछ बोला, फिर उन्होंने तब भी मेरी नहीं सुनी, बट जो बोला मैंने वो शेयर नहीं कर सकती बिकॉज प्रिवेसी इज़ ऑल्सो अ थिंग, यू नो। तो ठीक है, फिर क्या हुआ, हमने बुक कर दिया। फिर 2-3 दिन बाद मेरा मूड ख़राब हो गया, एंड आई स्टार्टेड क्राइंग दैट आई डोंट वांट दिस फ्रिज एंड दिस, देन वी फाइनली choose mine one, which was my favorite, then we choose Samsung one, we booked Samsung one, but again my dad, मतलब डैडी अकेले गए थे एक शॉप पे, मतलब एक मॉल था, पता नहीं, बट वो दूर है, like we didn't go there, but my dad go there with his friend, so he found a double door refrigerator which was outstanding से भी ऊपर,
सुपर से भी ऊपर फ्रिज था, लाइक इट वॉज माई फेवरेट, मतलब सारे फेवरेट है मेरे, कब से बोल जा रही हूँ बट इट्स माई फेवरेट। ठीक है, तो फिर मैंने जो डबल डोर फ्रिज वाला था जो डैडी ने मतलब मॉल में देखा था, स्टोर टाइप मॉल था वो, ठीक है, एंड देन वी बुकड इट। मतलब वो सैमसंग वाला कैंसिल हो गया, फिर हाया वाला कैंसिल हो गया, डॉलन जो 4 रेफ्रिजरेटर मतलब 4 डोर वाला था वो पहले मुझे पसंद आया, फिर कुछ इश्यूज़ की वजह से हमने वो बुक नहीं किया, बिकॉज उसके अंदर इतनी कैपेसिटी नहीं थी और इतनी स्पेस नहीं थी, सो वी डिड कैंसिल इट। तो ये हुआ। फिर फाइनली हमने कौन सा फ्रिज लिया भाई, फाइनली वी बुकड द फ्रिज ऑफ अ कंपनी कॉल्ड शार्प करके है, एंड मैंने अभी तक नहीं सुना ये शार्प कंपनी, बट अब सुन लिया है। मुझे आई थिंक होगी कंपनी बट मैंने नहीं सुनी, तो अब मैं देख रही हूँ। सो उसका हमने फ्रिज बुक कर लिया फाइनली, अल्हम्दुलिल्लाह वी बुक दिस फ्रिज, एंड अब ये कैंसिल नहीं हुआ, अभी हमारा फाइनली ये फ्रिज हो गया, एंड मुझे बहुत ज़्यादा स्वेटिंग हो रही है, बहुत ज़्यादा। नाउ दैट्स बेटर। सो वी बुक द फ्रिज ऑफ शार्प, एंड फिर वो हमारे घर पे अराइव हुआ, फिर हमने उसकी अनबॉक्सिंग की, और बाकी बस it was it for this video. This was the second part of this video, fridge video, and I hope you like this video as well, and so do like, share and subscribe to my channel, which is Moody with Foodie, and I'm logo with you next video. Until then, Allah Hafiz, signing off.